राइट मेला, ये यही है क्या ईट राइट मेला? यस। राइट पार्किंग है क्या? पार्किंग किधर है? पार्किंग सर 1 नंबर की है, वहाँ आपको सुविधा मिलेगी आपको। ओके ओके, सबसे बढ़िया सुविधा आपको पार्किंग के लिए होगी। ठीक, अब जैसा आपका विचार हो। ओके, थैंक यू। तो आज हम लोग आए हैं नेशनल स्ट्रीट फूड फेस्टिवल में, जो कि इंदिरा गांधी स्टेडियम में ऑर्गेनाइज हुआ है, एंड वी आर गोइंग टू टेस्ट सम स्ट्रीट फूड एंड वी विल लेट यू नो, सो स्टे ट्यून्ड फॉर दिस वीडियो एंड वॉच टिल द एंड। हमने बुक माई शो से करा है एंड वी हैव टू टेक फिजिकल टिकट। हाय, गुड मॉर्निंग, give me 1 second. It's the QR code. Okay. This is the QR code. Thank you. Yeah. Thank you so much. Thank you. तो सबसे पहले क्या ट्राई कर रहे हैं? गोलगप्पे। ब्लड डोनेशन के लिए बस भी लगी पड़ी है। तो लिट्टी और मटन भी है। दिस इज मटन राइट, साथ में लिट्टी। सो कूपन लेना पड़ेगा क्या कहीं से? किधर से कूपन? सामने काउंटर, वहाँ है काउंटर। ओके, ओके, फूड कूपन लेना पड़ेगा उसके लिए, मतलब कुछ भी यहाँ पर लेना है तो। ये 200 गया, थैंक यू। ले लिया 200 का। दिस इज द कूपन विच वी आर गोइंग टू यूज। गर्म है अच्छे से। थैंक यू। Here goes the first bite. Tasty. कैसे है? It's tasty. Real taste of Bihari's litti chokha. दिस इज मटन लिट्टी साथ में है, मतलब इसको मिक्स करके ऐसे बनाकर इन्होंने दिया प्याज। ऊपर लिट्टी देखते हैं। तो मुश्किल होता है क्योंकि मटन सॉफ्ट है वैसे। मटन का टेस्ट बहुत ही अच्छा है, साथ में लिट्टी का जो मज़ा आ रहा है, दैट इज ऑसम। मसाले का प्रोपोर्शन बहुत ही अच्छा है इसमें, मज़ा आ गया।
कैन यू एक्सप्लेन तंदूरी चाय कैसे क्या बनता है वो? ये मिट्टी के जो कुल्हड़ है ओके। उसको अपन तंदूर में रख देंगे। तंदूर के अंदर रखने के बाद में ये गर्म हो जाएगा। गर्म होने के बाद में इसको भगोने में रखेंगे और चाय डालेंगे डीप फ्राई। इसके अंदर उबलेगी इसकी फ्राई जो इसका फ्लेवर होता है कुल्हड़ का, तो इसमें मिट्टी का फ्लेवर आएगा, टेस्ट। ओके, देन विल गो फॉर दिस वन। छोटा वाला कौन सा है? ये छोटा वाला। हाँ, ये विल गो फॉर दिस वन टू कूपन राइट नीड। छोटी है राइट। थैंक यू। अच्छा है, मिट्टी की खुशबू आ रही है इसमें, नहीं सोनी सोनी से, मतलब दूध जो पूरी तरह से उबाल के बनाया गया है। बहुत ही अच्छा चाय लग रहा है पीने में। कुल्हड़ टी मिलता है वैसे, कुल्हड़ टी नोएडा दिल्ली में, बट दिस इज समथिंग वेरी डिफरेंट। What next? जैन सिकंजी, सोडा सिकंजी, नींबू सोडा, नींबू सिकंजी। समोसे छोले। गुड़गांव का एग रोल चिकन, गाजियाबाद का दही की सोले, वेलफ्रीबलम दिल्ली, टमाटर चाट बनारस, जलेबा गाजर हलवा बनारस। क्या ट्राई करना है आप? क्या ये? साउथ का राइस पाउडर का बनती है। राइस पाउडर गुवाहाटी का है। बनारस का है ये। तुम्हारा स्टॉल बनारस में लगाते हो या इधर? ओके। कौन सी जगह, किस जगह? कैंट के पास। ओके, थैंक यू। अच्छा है, बहुत अच्छा है, बट गर्म होता तो और मज़ा आता खाने में। एकदम ज़्यादा मीठा भी नहीं है, और पोषण बहुत अच्छा है। ये क्या? गोंद। अच्छा लग रहा है ये भी। क्यों? क्रिस्पी फ्राइड गोंद। कहवा ट्राई करते हैं, कहवा।
ये है टमाटर चाट। कितना गोलगप्पा दे रहे हैं? कितने का कूपन देना है? 80। सब्जियों में क्या क्या सब्जी है ऐसा तो नहीं ये क्या क्या है इसमें? ये तो टमाटर चाट है, बनारसी चाट है, वो टमाटर मटर ये बना ड्राई फ्रूट भी है। इसमें क्या क्या डाले हो? ये सब क्या है? और ये क्या है? चटनी है ये सब। ड्राई फ्रूट ये है आलू टिक्की। बनारसी चाट और टमाटर चाट एक ही होता है। तो दिस इज आलू टिक्की। बनारसी चाट मैंने दिखाया था कैसे बनता है। It was bit spicy, so we didn't go for that. बनारसी चाट what? इधर थोड़ा मीठा कम है, मतलब ज़्यादा इन्होंने धनिया वाली चटनी डाल दिया है। जो मीठा है वो बहुत अच्छा है। मीठा के साथ खाओ बहुत अच्छा लग रहा है, बट धनिया के साथ ठीक है। It's so. भाई Will not appreciate the tikki chaat. It's because it's so. मीठा के साथ अच्छा लग रहा है। जो इनका मीठा जो फ्लेवर डाल रखा है वो बहुत अच्छा है, बट जो खट्टा वाला ये जो धनिया है ना वो उससे मज़ा नहीं आ रहा खाने में। तो आलू चाट दे दो। ओह, खरोड़े सूप। ये सूप का स्टॉल है। सिर्फ होता क्या है वैसे? करोड़ा सूप ये होता है मटन ओके। बैक पीस होता है और ये बहुत अच्छा है। ये आजकल हमारे ना बैक पेन घुटने का दर्द की कोई एज नहीं है, बट फिर भी होता है। किसी का एक्सीडेंट हो जाए तो डॉक्टर भी उसको ये सजेशन कर देते हैं कि आप पीओ, ठीक है ना। बच्चे से लेकर बूढ़ा तक सब कामयाब है, सक्सेसफुल है। सर्दियों का बरदान है क्योंकि सर्दी खांसी जुकाम को दूर रखता है और गर्मियों में। कैन आई सी वंस बनाने का क्या है? अगर मैंने बनाने का तरीका बता दिया तो मेरा तो था, क्योंकि मेरी मशहूर है। सर आप मुझे टेस्ट बताइए। बिल्कुल। टेस्ट से फिर मुझे और कॉन्फिडेंस आता है। तो आप लगाते किधर स्टॉल आपका इस दिल्ली में? मेरी मशहूर लक्ष्मी नगर में है। लक्ष्मी नगर में? ओके, सो आई एम नियर टू लक्ष्मी नगर, मयूर विहार। हाँ जी। फेज 1 फेज 1 सर भाजी है नहीं, आई थिंक मटन है। दिस इज मटन। नो आई डोंट नो। थैंक यू। मैम आपके तो बहुत अच्छा है। मैं लेती नहीं मटन, मैं कभी खाती नहीं। मैंने ट्राई नहीं किया। Wait, someone is calling me.
अच्छा है, बहुत अच्छा है। थैंक यू सर। कामयाब हो गए क्योंकि सुबह 4 बजे से लगी बनाने में। 4 बजे से आप बना रहे हो इसको? लक्ष्मी नगर में इनका है, तो अगर ईस्ट दिल्ली में आप रहते हो तो जाकर ट्राई कर सकते हो। लाइफ में फर्स्ट टाइम ट्राई कर रहा हूँ, फर्स्ट टाइम। मैंने कभी ट्राई नहीं देखा है, बहुत वीडियो, तो ट्राई मैंने पहली बार किया। ये बटर है, लेमन डाला हुआ है इसके अंदर। दिस इज मटन, मतलब मटन का लेग पीस इसको बोलते हैं। हेल्थ के लिए बहुत अच्छा है। तो खरौड़े सूप बहुत ही अच्छा था, और ये लक्ष्मी नगर में ही है। तो लाल बत्ती से आप लेफ्ट लोगे, उधर इनका स्टॉल है, सो यू कैन ट्राई ओवर देयर। भैया ये आप 2 चॉकलेट पान के कूपन नहीं दिए। कहाँ के हो? किस जगह का पान है ये वैसे? हाँ जी, इधर का पान है ये पान यही बगल का ही इंडिया गेट का। अच्छा, ये इंडिया गेट का ही 100। तो इंडिया गेट पे दोबारा से मिल जाएगा नहीं? हाँ मिल जाएगा दोबारा, जब भी आइए मिल जाएगा। ये आप खाएंगे सर? हाँ जी। बोलिए सर। पार्किंग में डिजास्टर है यहाँ का। और एक मेजर प्रॉब्लम यहाँ का ये है कि कार्ड एक्सेप्ट नहीं कर रहे कहीं पर भी, और आजू बाजू एटीएम भी नहीं है, तो आपको कैश लाना पड़ेगा। दैट इज़ द बिगेस्ट डिसएडवांटेज ऑफ दिस प्लेस। अपार्ट फ्रॉम दैट एवरीथिंग वाज जस्ट गुड। तो ओवरऑल इस स्ट्रीट फूड फेस्टिवल का एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा रहा। आई एंजॉयड इट लॉट। और कभी भी अगर इस टाइप के फेस्टिवल्स होते हैं अराउंड द दिल्ली और एनीवेयर इन योर सिटी, आपको जाना चाहिए और ट्राई करना चाहिए, क्योंकि थ्रू आउट स्टेट के और थ्रू आउट कंट्री के जो भी स्ट्रीट फूड के ऑप्शंस होते हैं, यू विल गेट ओवर देयर। दैट इज द बेस्ट पार्ट। और आप ट्राई करें, टेस्ट करें, कैसा लगता है, इट्स डिपेंड ऑन यू और द वे दे आर प्रिपेयरिंग। क्योंकि मुझे भी कुछ आइटम बहुत अच्छे लगे, कुछ आइटम एवरेज लगे। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक कर लें और सब्सक्राइब भी कर लें। डिसलाइक भी कर सकते हैं अगर आपको कंटेंट अच्छा नहीं लगा होगा तो। And with that said guys, I am closing this vlog. Thank you for watching and have a very nice day.